हे व्हाट्स अप गाइस, होप यू ऑल आर डूइंग फाइन। सो गाइस, आज के दिन कुछ स्पेशल काम करने वाले हम लोग और एक बड़ा सा सरप्राइज़ है। और वीडियो में पता लग गया होगा, ऑलरेडी टाइटल और थंबनेल देख के आप लोग गेस कर लिए होंगे, बट वीडियो काफ़ी ही अच्छी होने वाली है, मैं बता रहा हूँ। और अभी हम लोग रास्ते में हैं, जा रहे हैं, सुपर बाइक से रिलेटेड है। सो मज़ा तो आने वाला है यार। अपने चैनल पे अब फाइनली अब सुपर बाइक्स आने लगी हैं और BMW भी आ रही है काफ़ी जल्दी। सो अभी वीडियो में बने रहो, बहुत ही मज़ा आने वाला है। अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे VMC अड्डा, फिर वहाँ रिवील करेंगे आपको क्या है वीडियो में। सो फिर चलते पहले VMC अड्डा। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. हम लोग निकल चुके हैं लेने। और अब बता दूं यार, हम लोग एक बाइक की डिलीवरी लेने जा रहे हैं। रोड साइड पे खड़े हैं, बहुत नॉइज़ है। और हमारे साथ देख लो कौन कौन सी बाइक है। फर्स्ट ऑफ ऑल कवासाकी, कौशिक भैया की अपनी खड़ी है। और इस पे वीडियो अगर चाहिए होगा तो बताना आप लोग, इस पे वीडियो आ जाएगा। और जिस बाइक को लेने जा रहे हैं हम लोग यार, वो तो काफ़ी सरप्राइज़ है। लाइक देख के आप लोग शॉक हो जाओगे कि उस बाइक को लेने के लिए देख लो कौन कौन सी बाइक जा रही है। और आगे आओ, इधर है अपनी RC खड़ी है, और ये ड्यूक 390, और ये देख रहे हो भाई साहब, हार्ले। और इसमें भी अगर वीडियो चाहिए आपको तो वो भी बताना हमको, ठीक है? वीडियो आ जाएगा काफ़ी जल्दी। ये भी गाड़ी जा रही है डिलीवरी लेने, और भी है आगे। इधर है अपनी निंजा, और इसकी साउंड और रोड रिएक्शन वीडियो भी आएगा, पब्लिक रिएक्शन। लाइक ये गाड़ी सब बनारस की रोड पे चल रही है तो क्या ही रिएक्शन मिल रहा है, उसकी भी वीडियो आएगी, इसमें होगी। और इधर निंजा और भी बाइक है। इधर अपनी 1250 खड़ी है। आगे से दिखा दो, आगे से।
और इस पे शूट हो चुका है गाइस, वीडियो काफ़ी जल्दी आने वाली है, या पता आ भी चुकी हो। इस पे शूट हो चुका है। और इधर खड़ी अपनी टाइगर, दिखा दो बात से जाके। और उधर हैं सभी भैया लोग। सो गाइस वीडियो में बने रहो, काफ़ी अच्छी वीडियो होने वाली है, ठीक है। और डायरेक्ट मिलते हैं शोरूम पे। तो गाइस हम लोग आ गए हैं हीरो शोरूम पे है। तो आप लोग अभी अंदर है वो गाड़ी जिसको हम लोग लेने आए हैं, जिसकी आज डिलीवरी है। और हीरो शोरूम पे आए हैं तो आप लोग गेस कर सकते हो कौन सी बाइक हो सकती है। अगर नहीं पता तो वीडियो में पता लग जाएगा। अंदर आओ। और ये गाड़ी और कौन सी बाइक है गेस कर सकते हो, बट अभी पता लग जाएगा। तो देखते रहो। और इसको लेने के लिए कौन सी बाइक आई है वो तो आपने देखा ही। और फाइनली लोग आ चुके हैं डेस्टिनेशन पे। और अभी गाड़ी निकलेगी, और गाड़ी कौन सी है वो भी पता लग जाएगा आप लोगों को। तो स्टे। यही थी गाड़ी जिसकी डिलीवरी हम लेने गए थे। और मज़ा आ गया यार, अच्छी गाड़ी है। और इसकी वीडियो है चैनल पे ऑलरेडी। सो गाइस आज की वीडियो यहीं एंड करते हैं। ऑलरेडी काफ़ी लंबी वीडियो हो चुकी है, बट मज़ा आया होगा वीडियो देखने में। और ये देख लो पीछे खड़ी है हार्ले, इस पर भी चाहिए तो बताना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, पीस एंड लव।